ओके, बस टेल मी समथिंग अबाउट योर सेल्फ। ओके, लेट्स स्टार्ट विद माय इंट्रोडक्शन. माय नेम इज मोहम्मद अरवाज. आई डन माय बीटेक फ्रॉम मुंबई यूनिवर्सिटी. आई एम अ गुड इंजीनियर एंड राइट नाउ आई एम वर्किंग फॉर द फॉसल्स इंजीनियरिंग एंड आई एम डूइंग एन इंटर्नशिप विद अ सिविल ग्रुप गुरुकुल. एंड राइट नाउ आई एम लर्निंग रेविट एंड ऑल. सो माय पर्सपेक्टिव ऑफ डूइंग रेविट, सो आई कैन इन्हांस माय करियर विद रिस्पेक्ट टू द सिविल वर्क बट इन ए अप्रिशिएटेड मैनर. Okay, great. Mr. Arwaz, you have some technical skills, right? Yes. What are the technical skills you have? I have field experience plus right now working with the civil being Gurukul, and there I have working with the Revit structure, Revit architecture, and I have a basic knowledge about the AutoCAD. Okay. AutoCAD software in which year introduced in India? It was around the 90s, in 1989 ago. Sure. Okay. It was manufactured in 1819 years ago. Okay. And what is the use of Revit family? Revit family basically, so when we use any kind of project, so there was some instrument which we need to provide. So some kind, just like you need to provide a lamp or you need any kind of material for using that, we need Revit family. Correct. And there are two types. One is parametric, the second non-parametric. What is the meaning of parametric yes. and non-parametric? Basically, sometimes we need to adjust their heights and the dimension and all. Hmm. For that purpose, we use parametric and non-parametric. We can't able to rectify the dimension and all. Okay. Mr. Arwaz, you have some technical skills like any subject knowledge you have in civil engineering? Yes, sir. Which subject you like most? I like transport, I like soil, plus tell me any two things methods, tell me any two methods in which we can calculate the soil bearing capacity. Okay. For calculating FBC, sir, we have a trial method which we can use California bearing ratio. There was an instrument which we need to provide on a site. So basically, sir, what was the site condition totally depends on that. So it was something like we have to test the soil samples. For that, what was the load is coming on that. So it was generated by the instrument, basically, okay. sir. Now, so whole area was that. Yes. What is BIM, Mr. Arwaz? Basically, BIM was a platform which we generate various people at a particular platform, and we will discuss about the and what was the agenda of doing a BIM. So basically, sir, when we initiate any kind of project, so sometimes happens that clash was happening at any particular level, but in a beam, when we work on a beam, so various people will collaborate with each other at an individual level. Whenever any kind of mishappen will be happening, so it will be rectified at any at initial level only. There is no need to go further at all. Okay, so that is according to you, beam. In yes, beam, sir. there are LODs. Can you elaborate the LODs? Yeah, fine, sir. Level of development was LOD. So basically, there are 100, 200, 300, 350, and further also. But in India right now, it's under 350. So in 100, sir, basically, we will work about the modeling part, and in 200, we will about the detailing, and in 300, we will deal about the scheduling part, and 350 we will read about the whatever the schedule we have done. So we have to daily project report and all. So whatever the cost which we get it, we have to analyze in the 350. Okay, can you elaborate there is option what is a 2D, 3D, 4D, 5D? Okay, in BIM, sir, there was a 2D was
2D was in the back, so we will be doing the whatever the we were drawing now, it was in a two-dimensional, and 3D was just a nice appearance wise, it was a nice modeling, it was a three-dimensional properties. And 4D we will discuss about the part which is related to the scheduling maybe, and fourth maybe cost estimation, and fifth will be I was a little confused about that sir right now, Okay. so I can't say. Why should I hire you, Mr. Raj? Basically, as I see you sir, the requirement which you had posted on your resume, so I can able to comprehend that whatever the requirement you have right now, I have such skill right now, and in future if you need anything, I will be always ready to enhance my skill, and I will always cope up with your level right now, sir. What is your salary expectations? Sir, right, as you know that I am a fresher right now, I would like to work with you. So right now salary was doesn't matter to me at all. So what are the industry norm? I would recommend you that you can do that, but initially if you would like to ask me any kind of number, I can tell you I would switch between 17 to 23 nearby, and I'm hunger towards the not about earning, I will be hunger about the learning phase right now sir. Great, very nice. Nice to talk with you, Mr. Arbaz. Just wait, I'll just give you feedback. Okay. Thank you. Now I will start with Manisha. Okay, off your mic, please. Okay. Yeah. Good morning, sir. Manisha, good morning. How are you? Yes, sir, I'm fine. Okay. You Thank got. you, sir. Okay. Manisha, just tell me something about yourself which is not mentioned in your CV. Okay, thank you for the question, sir. I will tell something about my personality which is not mentioned in the CV. Actually, I am a very positive person, and I can handle pressures. Means whatever situation in the life, I can handle them, and whatever situation in which even if I have to give up my career and all, I will still try to achieve my goal. Very good. So that is my one of the good thing about my personality. But Okay. Great. Okay, Manisha, one more thing I was just want to know, like you have done your work, like work experience in Revit MEP, right? yes, sir. So when you work there, so you work only on the Revit MEP or you use some other softwares also? No, AutoCAD, sir. AutoCAD. AutoCAD and Excel, yes. Excel also, or Revit architecture also sometimes. Actually, not, sir, but I had a little bit idea about Revit architecture. Okay, but you like as per your portfolio, it's just showing like you have a good knowledge of Revit architectures, so you don't have experience in Revit architecture. Yes, sir. I have experience in Revit architecture. I have done few projects on Revit architecture, Okay. and yeah, and I'm learning more options in Revit, like Revit structure and Revit MEP also. Okay, great. So, Manisha, why you want to shift from Revit MEP to like Vim profile? Actually, sir, I want to challenge myself that I can do more and more. I have challenges in MEP also, but sometimes I feel that I can do more than this. So I wanted to challenge myself, and that's why I decided to shift Very good. my career choices from MEP to BIM. Very good. And you mentioned here you have done your master's also in structures. Yes, So sir. why you want to come in this structure like BIM industry? I think, sir, BIM will challenge my visualizations. Before I didn't know that I have an interest in
visualizing things and all. But when I started to learn Revit architecture, I got to realize that it's interesting, you know, whenever we do design or whenever we model any building, 3D modeling. So I have to decide, I have to visualize that particular building or that particular design. So I like that it gives me challenges, it gives me something to think about what I can do to do better things. So I think BIM will always make me connection with my career, so I think BIM is a better option for me. So. Okay, great. So, which is your favorite subject, Manisha? Favorite subject? Sir, my favorite subject, I will say, right now I'm not confident, sir, because I haven't studied more any subjects. So you can take any master subjects also, not only so, you can take any master subjects also. Like if they ask anything, you must have any one answers. Okay, that's why I'm asking this type of complex questions. Okay, yes, sir. So okay, no issue. You can say like my favorite subject is BMC, building material construction, or RCC, whatever. What one answer should be? Okay. Okay. So okay. Manisha, what's your hobby? So my hobby is reading. Reading books, cooking, and yes, sir. Okay. Reading books and cooking is your hobby. So Manisha, why should I hire you? There are different members who is good, if I compare with your CVs, then why should I hire you? Sir, I think one quality I have is that my consistency. Even if I face challenges in this job profile, sometimes we have work pressure, sometimes we have to follow deadlines. Sometimes the environment, say people around you, make you feel like you should resign this, quit this job. But I think those things are I like those things. When those things happens, they keep me going. So I think whatever situation, whatever maybe challenges I will face, I can handle them. So I think this is the only reason I can give you that you should hire me, so I can give you my 100%. Okay. What's your goal, Manisha? My short-term goal is, sir, to right now to complete my M.Tech and achieve a job position in a small firm. And my long-term goal is to achieve a position where I will think that I can fulfill my requirements. Yes, sir. Yes, okay. Sir. Manisha, like recently, any job profile you faced? Any job interview you faced? No, sir. Okay, you're applying anywhere? Sorry, sir, I can't right hear now you. Right now you are applying anywhere? You applied anywhere and you did not get any shortlisting? No, sir, I haven't applied anywhere, but I am preparing myself because actually I had a 2 years gap, so I'm taking more time to prepare myself in whatever means software or conceptual things, so whatever it is, but I just want to give my 100% whenever I feel aware that I'm totally prepared for the interview and all, then only I will start to apply, sir. Great. So, study what you prepare regarding civil engineering interviews? I am whatever Akash sir, you are teaching us, I'm doing those things daily basis. Software learning, Revit architecture, then recorded lectures. After that, the questions, interview questions provided by you,
and after that whatever little bit time I got, I watched some videos on YouTube which will help to visualize my improve my 3D modeling. Very nice, Manisha. Nice to meet you with Manisha. I'll just give you feedback later, yeah? Okay. Thank you, sir. Okay. Now I'll just come with Pooja. Pooja, on your mic. Pooja Lapure. Yes, sir. Yes. Good morning. Good morning. Pooja, introduce yourself. My name is Pooja Lapure. I am resident at Pune, at Dapuri, from Maharashtra, India, to district. Currently, I complete my BTech in Balaghat College of Engineering, and before I completed diploma in civil engineering in 2017. After that, I have 2 years. Experience in this and I currently I am ready from UTSU. Correct. Pooja, what technical skills you have? Technical skills. I have good knowledge about AutoCAD, Revit, basic knowledge. And okay. Pooja, what is the use of Revit family? What is the use of Revit family? Revit family, you heard about that? Yes. Okay. Creates a new object. I have no idea. Okay. Pooja, what's your aim? Pooja, what's your aim? My aim is to move in the civil industry and more knowledge and more knowledge and okay. So, Pooja, what is BIM? Actually, BIM is a building information modeling. Is a 3D modeling. What is LOD, Pooja? LOD is a level of development. सर मुझे एक्सप्लेन करना नहीं आ रहा है वही तो प्रॉब्लम है एंड मॉक इंटरव्यू का मेन एम ही वही है हाउ मेनी कम्युनिकेशन लेक्चर्स यू अटेंडेड सर टू सर लेकिन अब तक तीन हो गए ना हाँ सर एक क्यों नहीं अटेंड किया सर मतलब फर्स्ट लेक्चर मुझे मतलब पता ही नहीं चला मतलब मैंने मैसेज ही नहीं देखा था ओके ओके वेट फॉर रिप्लाई आई विल जस्ट गिव लेटर क्या ओके नाउ आई जस्ट कम विद सबसे इम्पोर्टेंट यही है कि आपका कम्युनिकेशन अगर नहीं बन रहा है तो फिर आपको आता हुआ चीज भी यू कांट गिव द आंसर मिस्टर अनीश अनीश हेलो सर गुड मॉर्निंग सर गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग Anish, introduce yourself. Yes, sir. My name is Sir Anish Sheikh. I have done my civil engineering. Currently, I am doing. Continue. I am learning BIM. Okay. What is BIM? Sir, BIM is the BIM is not a tool. It is the process where we collectively come and create virtually projects so that can
I was coming project. Okay. Anish, in BIM there is LODs. So what is LOD? Sir, LOD is the labor development. Sir, six types of LODs. LOD 100, LOD 100, 50, LOD 400, and LOD 500. Currently in India, we are under LOD 300. Okay, Working with LOD 300. so what is this? I don't know others. Explain. LOD 100 is Sorry, what? sir. Okay. And we are using 2D, 3D, 4D, 5D. What is this? Sir, LOD 2D is the schematic plan of the project. 3D is the visualization. 4D is about scheduling, and 5D is about cost system. 5D about cost estimation. Okay. Nis, what do you mean by project deadline? Sir, project deadline is the time under by which we have to complete our project. Project, complete our projects. Okay. As per RERA, what is escrow account? Sorry, sir. Escrow account, you heard about that? Escrow account. Yes, sir. It is a special type of account which we have to keep in the bank, nationalized bank, and a certain amount. I'm not sure that, but a certain amount we have to always keep in that, and whatever may be the whatever may be the work we have going to done on the field, then all the transaction must be done through that account only. Great. And what is FSI, Mr. Anish? Sir, FSI is this floor space index. What is this? No idea. Sometimes people ask about built-up area and carpet area. I'm confused. What is built-up area and what is like carpet area? Can you explain this? Built-up area is the total plinth area. Whatever is the above on the plinth is carpet area. After deducting the Okay. Mr. Anis, which is your favorite subject? Sir, project management. Project management. Okay. So, and in project management, which topic you like most? Sir, currently I'm not addressing any particular topic, Okay, but this is your favorite but subject, right? in project management is my Okay, no issue. Mr. Anish, why should I hire you? Yes, sir. Sir, as your job profile, as the job requirement, I have all the skill set that you are looking for, and I will do my job honestly. Okay, great.
Anish, what's your salary expectations? Sir, as per the current industrial norms, I am looking for 20 to 30 thousand. 20 to 30 thousand. Okay. Or like, if I want to give you more, then. Sir, then I am more than happy. Okay, so you can say as per industry norms, right? As per industry norms, if they ask in numbers, they only ask, tell them the numbers. Okay, Anis? Okay. Anis, any experience you have? Yes, sir, I have experience on the field. Okay, on the side. How many years? Yes. Sir, 3 years. Okay, why you want to left from side and came in beam? I think I have gained so much knowledge on this site. So I want to come in virtual design. I like designs and all the modeling work. So I have to come in. Okay, great, Anish. And okay, nice to meet you with Anish. I'll just give you feedback later, yeah? Okay. Thanks. Okay, come with Sarang. Sarang? Mr. Sarang? Sarang, how are you? Arish. Okay. Sarang, if your office timing is 9 a.m., so at what time you will reach office? 8:50. And if your interview time is 7:30, at what time you will reach? 7:30. So why late? The background is noisy little bit. So the mic was off, na? No issue, mic was off. Okay, no issue. Mr. Sarang, introduce yourself in short with your experience. Okay, sir. as you know my name, I did my graduation in civil engineering from Shivaji University, Kolhapur. Then I joined a Realty Constructions in Pune for 1 year. Then I left Pune and joined Ladke Projects Kolhapur. After that, then I worked there as a junior site engineer, junior engineer for about 4 years. And then after lockdown, I decided to learn building information modeling. Okay. So, Sarang, like you want to shift from site to beam, there is any specific reason for that? Yes, sir. I want to enhance my skills and I enjoyed working at site also, but I want to enhance my skills and I want to increase my salary also. Okay. So, I'm feeling saturated there a little bit. So if I have opportunity, like you can work on beam, sometimes you need to go on site also. So this will be fine for you? Yeah, it will be fine. Yeah. Okay. Sarang, like definitely if you're learning the like beam, so you know what is beam, right? Yes. So can you explain what is beam? Beam is basically a digital representation of physical features of a building. so basically we before constructing any building, we digitally represent the model, so we can analyze and we can analyze what we are doing in future. So to avoid difficulties and clashes, we are
doing this thing. Okay, Yeah, great. we are doing it. Exactly. And in that we use LODs also, right? Yes, sir. So what is LOD? LOD, basically the LOD is a level of development. Correct. So, LOD, we have different LODs, LOD 100, LOD 200, LOD 250. Okay, so LOD 250, what is in LOD 250? LOD 250, sorry sir, I am not able to say. Okay, so you have done your 2D, 3D, right? Yes. So you basically you know 4D and 5D also. Yes, sir. Okay, so what is 4D and what is 5D? 4D is basically synchronization of is LOD. 4D is a 3D plus time management. So you heard about rabbit families also, right? Sorry, sir. Rabbit family. Yes, sir. Little bit. What is rabbit family? Sorry, sir, Okay. not able to Okay, tell so you. Sarang, why should I hire you? Yes, sir. I have modeling skills. I can model buildings. That's why, so. Okay, great. Sarang, nice to talk with you. I'll give feedback later, one by one, okay? Okay, sir. Thank you. देखो, सबसे पहली बात तो ये कि कुछ लोग कितने महान हैं, ठीक है? वो लोग शायद इस रिकॉर्डिंग को देखे, तो इसके माध्यम से आप समझ जाइए कि आप कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी कोई मिस कर रहे हो, ठीक है? इस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस लेने के लिए उनको जाना पड़ेगा कहीं एक जगह पे, जहाँ जाने के लिए कम से कम 2 से 3 घंटे लगाएंगे, वहाँ 2 से 3 घंटे वेट करेंगे, फिर 2 से 3 घंटे बाद आएंगे। मतलब फुल डे का एक्सपीरियंस, मतलब एक दिन का एक्सपीरियंस 1 घंटे में मिल रहा है। एंड दे लेफ्ट देयर दिस अपॉर्चुनिटीज। फर्स्ट ऑफ ऑल, सबसे बड़ी गलती तो उनकी है। सेकंड थिंग, अभी मैं सबसे सेम क्वेश्चंस आज पूछने की कोशिश कर रहा था, सो दैट कि धीरे धीरे क्या पता आंसर्स आए। डेफिनेटली थोड़े थोड़े आंसर्स सही निकल के आए, और कुछ लोगों ने काफ़ी सही आंसर्स दिए, और कुछ लोगों को भी काफ़ी नीड है, ठीक है, आंसर्स देने की। देखो क्या है कि अगर आप कितना भी आपको आता है, सपोज आप बहुत टैलेंटेड हो बट यू आर नॉट एबल टू एक्सप्रेस, तो मुझे कैसे पता चलेगा, या फिर किसी कंपनी को कैसे पता चलेगा, तुम ही बताओ। तो बोलोगे यस सर, कंपनी को तो पता ही नहीं चल सकता है। करेक्ट। तो कंपनी को पता चलना, अगर चाहते हो कि कंपनी को पता चले, तो बेटर ही ऑप्शन इज ट्राई टू लर्न रिप्रेजेंटेशंस। आप लोग बिलीव नहीं करेंगे, मतलब अभी मेरी गलती बोली है, क्या बोली है, मैंने कम्युनिकेशन क्लासेस स्टार्ट किया, इतने कम लोग आपके बैच में, तो काफ़ी लोग हो जा रहे हैं, ठीक है, स्ट्रक्चर्स की बैच में एक लड़का केवल लाइव आ रहा है कम्युनिकेशन क्लास में प्रैक्टिस करने के लिए, वन स्टूडेंट, ठीक है। हाउ मच आई एम स्पेंडिंग दे कांट बिलीव, ठीक है, एंड ओनली वन स्टूडेंट्स आर कमिंग। तो मुझे खुद हर्ट हो रहा है कि यार, मतलब हम स्टेप ले क्यों रहे हैं। अगर कोई आप समझ सकते हो इस चीज़ को, ठीक है, अभी अरबाज बहुत अच्छे से कम्युनिकेशन का अपना वो स्टार्ट किया हुआ था, मैं देखता था लिटरली कभी 2 3 4 लोग हो जाए, ठीक है। तो मतलब कुल मिला के हम खुद ही नहीं चाहते कि हमारा ग्रोथ हो, ठीक है। तो इसलिए कोशिश करो कि बहुत ऐसे चीज़ें, जैसे कि अनीस को भी आता काफ़ी कुछ है, बट अनीस इज नॉट एबल टू एक्सप्रेस। सेम प्रॉब्लम विद पूजा ऑल्सो, ठीक है। थोड़ा सा प्रॉब्लम इसका सारंग को भी था, ठीक है, सारंग फिलहाल तैयार नहीं है इंटरव्यू को, ये समझ जाता है। तो अब चलो वन बाई वन डिस्कस करते हैं। अरवाज का इंटरव्यू अच्छा था, ठीक है, अरवाज काफ़ी चीज़ें गलत बोल रहे थे आप, ठीक है, लेकिन आपकी एक अच्छी हैबिट ये थी कि आप आंसर्स कर रहे थे, ठीक है। मैक्सिमम चीज़ें आपकी गलत है, आपको गो थ्रू होना पड़ेगा हर एक आंसर के पीछे, मतलब एग्जैक्ट नॉलेज नहीं था आपका, लेकिन आपकी अच्छी हैबिट क्या थी कि यू आर ट्राइंग टू गिव द आंसर्स ऑफ एनी क्वेश्चंस, ठीक है, तो इसलिए आपने 6 मार्क्स इनके, दैट इज गुड मार्क्स। मनीषा ने बहुत अच्छे से अपने, मैंने इनके क्वेश्चंस को बहुत मैनिपुलेट किया जानबूझ के, सो दैट कि सी कैन बी कन्फ्यूज और विल थिंक कि क्या आंसर करूँ इस चीज़ का, बट इन्होंने उसको भी बहुत ही आराम तरीके से बहुत अच्छे से आंसर कर दिया, दैट्स वाई सी गॉट 7 मार्क्स।
मनीषा, सिर्फ आपको ये करना है कि आपको अपने मास्टर्स की डिग्री को अभी प्रेजेंट नहीं करना है, ठीक है? ट्राई टू लेफ्ट लाइक कि फॉरगेट दैट आई हैव डन माय मास्टर्स आल्सो, अभी के लिए, जस्ट फॉर राइट नाउ. क्यों? क्योंकि अभी आपका 1 साल कंप्लीट बचा हुआ है. एंड इफ यू प्रेजेंट एनी वेयर कि लाइक सपोज अगर अभी आप जॉब कर रहे हो, तब की बात कर रहा हूँ मैं, अगर अभी आपने किसी को बोला कि माई शॉर्ट टर्म गोल इज टू कम्प्लीट द माई मास्टर्स, तो बोलेगा डेफिनेटली इनका जो फोकस रहेगा वो मास्टर्स के ऊपर रहेगा. तो फॉर नाउ डोंट मेंशन योर मास्टर्स इन योर रिज्यूमे. एक बार आपकी जॉब लग जाए, एक बार मास्टर्स कंप्लीट हो जाए, आप फटाफट करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, ठीक है मनीषा? यस सर. हाँ, क्योंकि क्या होगा कि अगर आप ऐसे बोल रहे हो कि मैं 1 साल में मेरे मास्टर्स कंप्लीट होने वाले हैं, तो मेरे मन में क्या आएगा यार, इसका 1 साल तो फोकस मास्टर्स पे रहेगा. सर वो एक्चुअली बोलना नहीं था, मैंने बोलने के बाद मुझे रिग्रेट हुआ कि ऐसा मेंशन नहीं करना चाहिए था, क्यों निगेटिव इम्पैक्ट हो रहा था, क्योंकि अभी मेरा एग्जैक्टली. फोकस एमटेक है ऐसे. हाँ, और वो एमटेक दिखाना ही नहीं अपने डिग्री में आगे से, ठीक है? मैंने आपसे क्यों पूछा है यस क्वेश्चन कि आपकी शॉर्ट लिस्टिंग हो रही है कि नहीं, क्योंकि आपकी शॉर्ट लिस्टिंग नहीं होगी जब तक आप मास्टर्स नहीं करोगे. और एक दूसरी चीज, जब मैं आपको बार बार बोलवाने की कोशिश कर रहा था कि आप बोलो कि यस समटाइम्स आई यूज रेबिट आर्किटेक्चर ऑल्सो, जब ऐसा बोलो, क्योंकि अभी आपको नॉलेज तो हो गया ना रेबिट आर्किटेक्चर का, यस सर, यस ठीक सर. है? तो अभी तुमको क्या बोलना है कि कुछ मॉडल ऐसे होते जो नॉन प्रिपेयर होते थे, या कुछ मॉडल इनकम्प्लीट होते थे, आई कंप्लीटेड दैट इन रेबिट आर्किटेक्चर, आफ्टर दैट आई स्विफ्ट इन दैट रेबिट एमईपी, हो गया, हाँ सर. ठीक है? तो अब तुम यूज कर सकते हो अपनी जो जो तुम्हारा जॉब डिस्क्रिप्शन है उसमें. मैं एक लड़के की सीवी दूंगा विकास करके, वो बहुत अच्छे से रिप्रेजेंट किया हुआ है अपने लाइक यूनिक सिविल का, वो कि क्या क्या हमने सीखा हुआ है, ठीक है? तो यस ऐसा कुछ गो थ्रू करना कि उसमें रेबिट आर्किटेक्चर रेबिट स्ट्रक्चर दोनों अपने आप ऐड करना, सो दैट कि जो तुम्हारा एक्सपीरियंस पुराना वाला है ना, वो यूज में आ जाए, हाँ सो ठीक हाँ है? सो अभी तुम्हारा जो जॉब डिस्क्रिप्शन लिखोगी पुराना वाला, वो जॉब डिस्क्रिप्शन में तुम ये भी ऐड करोगी कि मैंने क्या बोलते हैं वहां पर रेबिट आर्किटेक्चर और रेबिट एमईपी यूज किया है, भले ही एमईपी का फॉर्म है वो, लेकिन ओके सर. अगर एमईपी के फॉर्म में कोई आर्किटेक्चर मॉडल इनकम्प्लीट आया है तो मैं कंप्लीट करना पड़ेगा ना, ठीक हाँ है? फॉर दैट रीजन वी यूज समटाइम्स रेबिट आर्किटेक्चर एंड रेबिट एमईपी बोथ. करा लो जो ओके काम कराना है, तुम्हें तो आ गया ना काम, हाँ सर तो हाँ मुझे यही चाहिए था कि आपका काम वहां तक आ जाए, क्योंकि आप बोल दोगे, मैं आपको पहले ही बोला था कि ये चीज आपको बोलना है, बट पहले क्या था, आप कॉन्फिडेंट नहीं थे, अगर कुछ काम दे देते तो फंस जाते, हाँ नाउ यू आर कॉन्फिडेंट. तो अभी आपको बोलना है रेबिट आर्किटेक्चर रेबिट एमईपी बोथ आई वॉज यूजिंग देयर, इवन अभी जब रेबिट स्ट्रक्चर्स यूज कर लेंगे, अब सीख लेंगे अच्छे से, तो यू कैन यूज की मैं समटाइम्स यूज करती थी रेबिट आर्ट स्ट्रक्चर्स आल्सो, ओके? यस सर. तो अब क्या हो गया, तुम्हारे 4 साल का एक्सपीरियंस प्लस क्या बोलते हैं, गर्ल्स के लिए तो क्या होता है कि 2 साल का बैक दिखाना बड़ा आसान होता है, ठीक है? डिफरेंट डिफरेंट रीजन्स हो सकते हैं, मेडिकल रीजन्स हो सकते हैं, मैरिज रीजन हो सकते हैं, ठीक है? ऐसे दिखा के अपना पूरा एक्सपीरियंस कैलकुलेट करवा लेने का, ओके सर. ठीक है? यही चाहिए अपने को. इससे क्या होगा, तुम्हारा सैलरी एक्सपीरियंस सैलरी बहुत अच्छे से बढ़ जाएगी, एंड यू विल गेट द गुड डिस्कॉट होप सो, ठीक है? मास्टर्स मत ऐड करो, ओके? यस सर, थैंक यू ओके सर. ओके. तो पूजा से बात करते हैं. पूजा, अभी आपका प्रॉब्लम ये है कि आप प्रेजेंट नहीं कर पा रहे हो, ठीक है? थोड़ा बहुत मैं समझ सकता हूँ, आई अंडरस्टैंड कि थोड़ा ऑब्स्ट्रक्शंस हो रही थी, आउटर साइड से आवाज आ रही थी, इसकी वजह से आप फोकस नहीं कर पा रहे थे, पहली चीज. लेकिन इंटरव्यूअर का उससे मतलब नहीं होगा, पहली चीज, और दूसरी चीज है, सॉरी, और दूसरी चीज, तीसरी चीज आपका ये है कि आपको कम्युनिकेशन की बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ेगी. आपके लिए कम्युनिकेशन की क्लासेस एक तरीके का गिफ्ट है, अगर उसको आप एक दिन भी मिस कर रहे, देखो आपने अभी क्या कर रखा है, जॉब में लेफ्ट करके एकदम फोकस होकर सीख रहे हो ना, तो फोकस होने का मतलब है पूजा कि आप अपना 100% दो, ठीक है? यू कैलकुलेट, ट्राई टू कैलकुलेट. अभी देखो मैं जब सुबह उठा ना, अभी इस पहला क्लास आपके लिए है, मैं उठते ही पहले डायरी और पेन लेके बैठ गया. क्या आप लिखते हो कि आपको आज थोड़े दिन में क्या करोगे पूजा? नहीं सर, डेली नहीं लिखते. और फिर इवनिंग में ये होता होगा कि आज पूरे दिन में क्या किया समझ नहीं आ रहा है, हाँ सर. राइट, तो पूरा दिन चला गया. अभी तुम जॉब छोड़ दी हो ना, हाँ सर. हाँ, तो अभी पूरा दिन मतलब तुम्हें ये कैलकुलेट करना चाहिए कि मेरे दिन का मान लो कि 8 घंटा सोने को चला गया, उसके बाद 2 घंटे काम वाम करने के हो गए, 2 घंटे आराम करने को हो गया, तो भी अगर तुम 12 घंटा निकाल दो तो भी तुम्हारा 12 घंटे बैठना चाहिए तुम्हें बीम के ऊपर, ठीक हाँ सर. है? अभी शायद तुमने लेटेस्ट वो भी लिया ना, लैपटॉप वगैरह भी लिया है ना शायद?
नहीं सर, अभी नहीं लिया है, वही है, मतलब पूरा नहीं है। पूरा नहीं लिया है, तो अभी तुम्हें क्या करना है कि तुम्हें एटलीस्ट थ्योरेटिकल पोर्शन में इतने स्ट्रांग हो जाओ ना कि तुम्हारा इंटरव्यू क्रैक हो जाए। हाँ सर, कर रही हूँ, मतलब ट्राई कर रही हूँ, मतलब हाँ ट्राई करो, लेकिन अभी तुम्हारा जो कम्युनिकेशन है वो बहुत ही अभी नीचे के लेवल पर है, और क्योंकि तुम बीम के कंपनी में जाओ ना, बीम में हायर पोस्ट है, ठीक है। सो अभी तुमको कम्युनिकेशन की एक भी क्लास मिस नहीं करनी है। मैं अभी क्या बोलते हैं, जो कम्युनिकेशन की मैडम है उनको मैं बोलूंगा कि तुम्हें 2 मिनट की जगह 5 मिनट बोलने का टाइम दे मोर, ठीक है। इसीलिए हम मॉक इंटरव्यू भी कर रहे हैं जिससे कि हमें आइडिया लगे कि अभी आपके अंदर काम करने की नीड है, एंड यू गॉट ओनली 2 मार्क्स ड्यू टू योर कम्युनिकेशन ओनली, ओके। सो प्लान बनाओ कि मेरा आज का टॉपिक क्या है। सपोज आज तुमने ले लिया, सभी को ऐसा हो सकता है कि आज आपने ले लिया कि मैं एलओडी के बारे में पढ़ूंगा, पढ़ूंगी फुल डे केवल एलओडी पढ़ो, कहाँ जाएगा एलओडी की भी क्या औकात है कि मतलब इतना कहाँ चला जाएगा। जितना मैंने दिया उससे पढ़ो, गूगल से पढ़ो, वो यूट्यूब से पढ़ो, जहां से मन करे पढ़ो, बस तैयार होना चाहिए एलओडी से, ठीक है। अभी मैं एक इंडेक्स शेयर कर रहा हूँ आप लोग के लिए, मैंने इंडेक्स बनाया हुआ है थोड़ा सा, तो शायद इवनिंग तक मैं कर दूंगा। तो एलओडी मतलब कि पूरा इंडेक्स तैयार हो गया है कि हमें क्या क्या पढ़ना चाहिए बीम के इंटरव्यू के लिए, ठीक है। तो उसमें से क्या करो कि एक एक टॉपिक डेली लो और उस टॉपिक को पूरा इवनिंग तक कंप्लीट करो, ठीक है सर। ठीक है। 40-50 टॉपिक में अगर तुम करो तो एक टॉपिक उसमें से एलओडी है, तो आज का टॉपिक कर लो, टारगेट रख लो एलओडी पढ़ना है बस, ठीक ओके है। सर, चलो। चलो ओके, नाउ वेलकम विद अनीस। अनीस भी काफी आंसर्स में फंस रहे थे, गलत आंसर कर रहे थे, बट कम्युनिकेशन वाज ओके नॉट गुड। तो मतलब कि अभी इनको भी क्या करना चाहिए, इनको भी कम्युनिकेशन की क्लासेस रेगुलर अनीस आपको अटेंड करना चाहिए। यू गॉट 4 मार्क्स और कई आंसर्स आप गलत कर रहे थे या फिर आंसर नहीं दे पा रहे थे, ठीक है। देखो क्या होता है, इंटरव्यूअर को कुछ ना कुछ आंसर्स आपको देना चाहिए। जैसे अरबाज, अरबाज ने भी काफी आंसर्स गलत दिए, बट इनकी अच्छी हैबिट क्या थी कि ही वॉज ट्राइंग टू प्रेजेंट द आंसर्स, ठीक है। तो हमें ये समझ आ रहा था गोथ्रो हुआ है, ठीक है, बहुत डीप में नहीं गया, इसकी वजह से पूरा नॉलेज नहीं है। तो अनीस आपको क्या करना है, जितना आंसर हो सकता है ट्राई टू प्रेजेंट योर आंसर्स, ठीक है। और क्या होगा कि देखो सबसे बड़ी चीज, कुछ लोग प्रैक्टिकली बहुत अच्छे हो जाते हैं, जैसे कि सारंग भी प्रैक्टिकली काफी अच्छे हो गए हैं बनाने वगैरह में, ठीक है, काफी अच्छे हो गए हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि सारंग अगर प्रेजेंट नहीं कर पा रहे तो इनकी जो बनाने की हैबिट वो भी यूज में नहीं आएगी ना, ठीक है। क्योंकि मैं अभी सारंग के घर तो गया नहीं, सारंग का काम तो देखा नहीं, तो मैं कैसे देखूंगा। जो सारंग फोन करके बताएंगे मुझे, जो कम्युनिकेशन की क्लासेस बताएंगे या फिर जो फेस टू फेस इंटरव्यू में आएंगे हमारे साथ, मैं तो वही समझूंगा वही सारंग का मेन काम है, ठीक है। इसलिए सारंग आपको भी ओनली 3 मार्क्स यू गेट बिकॉज ऑफ योर प्रेजेंटेशन, मतलब नॉलेज किस तरह के क्वेश्चन मैंने पूछ लिया, अचानक से एलओडीज अचानक से मैंने पूछ लिया, 2D 3D 4D 5D, तो आपको प्रिपेयर रहना है, ठीक है। अभी इस पूरे वीक में, ठीक है, आप लोगों का मैं लाइक पूरा का पूरा इंटरव्यू का प्रिपरेशन करवाने वाला हूँ, सिर्फ और सिर्फ इंटरव्यू प्रिपरेशन होगा मंडे से लेके फ्राइडे तक, ठीक है। और किसी एक दिन बिना बताए मॉक इंटरव्यू लेंगे, ठीक है, फिर से मतलब अभी ले लिया ना आज, एक और मॉक इंटरव्यू लेंगे किसी एक दिन बिना बताए। अब लोग सर ऐसा क्यों, क्योंकि कुछ महान लोग ऐसे हैं जो लोग कि अटेंड ही नहीं कर रहे, ठीक है, तो उनको जब पता ही नहीं रहेगा कि किस दिन मॉक इंटरव्यू है तो उसे फंसाए। अब देखो उनको मुझे ऐसे करना पड़ रहा है, रीजन कि दे आर नॉट रिस्पॉन्सिबल, दिस इज नॉट गुड, और एटलीस्ट वो इन्फॉर्म भी नहीं किए, दिस इज द बैड हैबिट के ऊपर कैरियर के साथ खेल रहे हैं। ओके नो इशू, हम अभी 5 लोगों को तो बेस्ट हो सकते हैं ना, क्योंकि 5 लोग प्रयास कर रहे हैं। चलिए, नो क्वेश्चंस विल कम आउट, ऑलरेडी मैंने शेयर कर दिया है, ऑलरेडी मैंने शेयर कर दिया है जहां से मैंने सारे क्वेश्चन पूछे हुए हैं, ठीक है। ये देखो बता देना, मेरा स्क्रीन दिख रहा है कि नहीं, सारे क्वेश्चन वहीं से आज भी मैंने पूछे हैं, एक भी क्वेश्चन बाहर से पूछा ही नहीं मैंने, आप लोगों ने फोकस नहीं किया फिर उस पर। अगर मेरी स्क्रीन नहीं दिख रही होगी तो मुझे बता देना। अभी मैंने बाहर निकाल कर नहीं रखा है, बट है इसी में से। मैं फिर से भेज दूंगा, मुझे अभी दिख नहीं रहा है क्योंकि मैंने बाहर निकाला नहीं है।
ऑलरेडी मैंने आपको भेज रखा है, आपके ग्रुप में ही है, और सारा क्वेश्चन मैंने आज भी वहीं से पूछा है। किसी ने पढ़ा था क्या वो पीपीटी को? किसी ने तो देखा होगा, किसी ने वो पीपीटी पढ़ा था जिसमें मैंने इम्पोर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चंस डिस्कस किए थे? शायद अभी किसी ने पहचान नहीं पाया कि मतलब मैंने कौन सा किया था। तो मैं आपको आई वॉन्ट टू से दैट थैंक यू फॉर सरप्राइज इंटरव्यू बिकॉज वी गॉट, हम कितने पानी में है, करेक्ट? नो अच्छा, मैं तुरंत ही भेजता हूँ, ठीक है, तुरंत के तुरंत भेज रहा हूँ। और सारे क्वेश्चन मैंने उसी से भेज पूछे थे, दिस वॉज द सॉ सर, वो शेयर किया है आपने वीडियो? हाँ किया है ना, और सारे क्वेश्चन वहीं से थे हाँ ना, हाँ सर, हाँ सर, ठीक है, और वहीं से क्वेश्चन पूछे भी जाएंगे भीम के सारे ठीक है। मैं फिर से शेयर कर दे रहा हूँ जिससे कि कुछ लोग रिमाइंडर हो जाए, ठीक है। एक दिन हम लोग फिर से करेंगे ऐसे सरप्राइज बिना बताए हुए, सो दैट कि कुछ लोग ऐसे रहेंगे ना जो कि क्लास अटेंड करने के मूड से आएंगे कि चलो आराम से सोते सोते देख लेंगे, सर चिल्लाएंगे हम आराम सुन लेंगे, तो उनको प्रॉब्लम होगी। हाँ अरबाज बोलो। या सर, एक्चुअली आपने जैसे मनीषा को रेफरेंस दिया कि गैप ईयर मेंटेन करने के लिए, तो मैं अपना गैप ईयर कैसे उसको रेक्टिफाई करूँ, क्योंकि मैं अभी इंटरव्यू फेस तो नहीं किया बट मुझे ये तो रेक्टिफाई करना पड़ेगा सर। करेक्ट है, तो मैं क्या तुम्हारा पूछ कितने साल का गैप है? मैं 2019 में पास आउट हूँ सर। 2019 में, उसके बाद तो तुमने काम किया हुआ ना? हाँ बट सर उसका रिजल्ट तो फ्रूटफुल नहीं रहा ना सर, तो मैं उसको, क्योंकि एक्चुअली मैंने सिर्फ गेट क्रैक किया था और गेट तो सर पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए है, तो मैं वो बोलूंगा तो फिर वो जैसे मनीषा को आपने बोला कि वो सही नहीं रहेगा पोस्ट ग्रेजुएशन बोलना, नहीं, तो उससे गेट जॉब पोस्ट तो नहीं ग्रेजुएशन नहीं, मिलेगा। नहीं ऐसा बोल सकते ना कि गेट हम कर रहे थे फॉर पीएससीयूज के लिए, हम लोग कर रहे थे ना, अच्छी कंपनी के लिए कर रहे थे। माय टारगेट वाज नॉट मास्टर्स, ओके ठीक है, आई वाज लुकिंग फॉर लाइक डेफिनेटली अबाउट दैट टाइम आल्सो आई वाज इंटरेस्टेड इन बीम ओनली, बट आई थॉट इफ आई विल गो फॉर फ्रॉम पीएससीयूज आई कैन गेट बेटर ऑफर्स, ओके इस तरीके से। तुम्हारा मार्क्स कितना था उससे पहले बताओ? 54। 54, तब तो अच्छा मार्क्स था। इफ हाँ यू सर, बट उसमें पीएससी नहीं मिलेगी ना, हाँ पीएससी तो नहीं मिलेगी ना सर नहीं, उसमें। ये नहीं बोल सकते ना कि क्या बोलते हैं आप, तो किसी नंबर का नंबर ही आपका किसी लायक नहीं था, ये भी नहीं बोल सकते ना, ओके सर, ठीक है। आई स्कोर्ड गुड मार्क्स, ओके यहां पर ऐसा चुप रहता। अगर तुम ये बोल देते कि मेरा मार्क्स ही जो था वो 15 नंबर था, गॉट इट, तो फिर क्या बोलते हैं वो, बोलते हैं ना कि यार 15 नंबर, फिर तुम क्या तैयारी कर रहे थे, गॉट इट। इफ यू हैव अ 54 मार्क्स, दैट मींस कि सच में तुम पीएसयू की तैयारी कर रहे थे, यू आर नियर टू दैट। 60 मार्क्स से हो जाता है, पता है क्या, सिक्सटी सर नियर मार्क्स बाय 72 सिक्सटी कंपटीशन लेवल सर बहुत ज्यादा हो गया है। कंपटीशन लेवल बढ़ गया है, बट 60 नंबर से स्टार्ट हो जाता है पीएसयू। हाँ इंटरव्यू कॉल यस सर, हाँ, तो इसलिए मैं बता रहा हूँ कि मतलब 60 इज गुड। एक्चुअली इंटरव्यू कॉल का एक्चुअली मैं आइडिया नहीं था कैसे यूटिलाइज करना है, अदरवाइज 54 पे भी इंटरव्यू कॉल्स मिलते हैं, देर इज सम डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ आइडियाज जहाँ से तुम्हें करना चाहिए वो चीज़, ठीक है। अभी आई थिंक वो उसका एक्सपायर हो गया होगा ना तुम्हारा, सर टाइम तो ऑलरेडी हो गया, 6 मंथ पास्ट हो गए, 6 मंथ मतलब इसको ये गेट, 2022 में मैंने यूज किया था। तब तो तुम ऑलरेडी कहाँ भी टाइम पास हो, 2 साल तुम्हारे पास है अभी तो। हाँ सर, इसलिए तो मैं बीएम कर रहा ताकि मुझे ओवरव्यू मिल जाए कि मतलब मैं और क्या क्या कर सकता हूँ। करेक्ट है, तो अभी तुम पहले तो बीआईएम बेस्ट करना ही करना है, उसमें तो कोई वो नहीं, हाँ वो सर, नहीं है। अब क्या करो तुम अपने ना जो क्या बोलते हैं इसका गेट का जो मार्क्स है इसको भी ना हाईलाइट करना, ठीक है। और दूसरी ओके चीज़ तुम क्या करो, पीएसयूज की जो अंडर जो कंपनीज आती है मतलब जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं उनको तुम अप्लाई करो, ठीक है। डेफिनेटली देख लेना वो उसमें शॉर्टलिस्ट करेंगी, ठीक है, और शॉर्टलिस्ट के साथ ही साथ अच्छा पैकेज भी ऑफर करेंगी। बड़ी कंपनी की बात कर रहा हूँ, छोटी कंपनी की बात ही नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तुम बड़ी कंपनी में ओके अप्लाई करना स्टार्ट कर दो, और उसके साथ ही साथ क्योंकि तुम्हारा गैप नहीं है, तुमने फोकस होकर तैयारी किया हुआ है एंड यू गॉट द गुड स्कोर्स, ठीक है, तो सोचना ही नहीं कि हमारा गैप है, ठीक है। मनीषा का थोड़ा प्रॉब्लम अलग था इसलिए मैं उनको उस तरीके से आंसर किया। तुम्हारा ये है कि तुम 19 में तो पास आउट हुए हो, ठीक है, 22 में तुम अच्छा सा गेट स्कोर किए हो, नाउ यू प्रेफरिंग फॉर वीम, दैट्स इट, ठीक है सर। ठीक है, सो तुम्हारा कैरियर गैप ज्यादा मेंटेन नहीं करने की जरूरत नहीं है, तुम ऑलरेडी वर्क अच्छे से कर रहे हो और गो फॉर दैट, तुम्हारी ज्यादा दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तुम्हारा अगर अपॉर्चुनिटी आया ना यू विल क्रैक दैट अपॉर्चुनिटीज। अच्छा तरीका क्या है कि अब से ही लग जाओ, इंटरव्यू कभी भी वन डे में नहीं आएगा तुम्हारे पास, ठीक है। इंटरव्यू आने में लगभग लगभग 15 दिन, 20 दिन, 25 दिन, 1 महीना, 2 महीना लगता है, ठीक है, और तब तक मैं तुम्हें फेस करना चाहिए कि एग्जैक्टली मुझे प्रॉब्लम क्या हो रही है, इंटरव्यू में क्या मुझसे पूछ ले रहे हैं जो मैं आंसर नहीं कर पा रहा हूँ,
क्लियर है? तो वो चीज अभी क्लियर करने का टाइम है तुम्हारे पास, बाद में क्या होगा, बाद में तुम्हें गाइड करने वाला भी कोई नहीं रहेगा। तो बेटर ऑप्शन की अब से ही लग जाओ इंटर, फेक कॉल, फेक कॉल, फेक मतलब कि ज्वाइन नहीं करना है, फिर भी अप्लाई करो, ठीक है? सर्च कैसे करना मैंने बता दिया है, हायरेट पे सर्च करो, ठीक है, जॉब्स इंडिया जॉब्स पे सर्च करो, ठीक है, अप्लाई करो एवरीवेयर, यू गॉट द सम फेक जॉब्स, ठीक है, ठीक है, फेक जॉब वालों से कम्युनिकेशन अपनी अच्छी करो, ठीक है, क्योंकि डेफिनेटली वो इंग्लिश में तो कम्युनिकेट करेंगे ही करेंगे, इतना तो करेंगे, भले ही फेक हो, तो उनसे कम्युनिकेशन अच्छा करो, और जो क्या बोलते हैं रियल जॉब है उन पे प्रेजेंटेशन अच्छा करो, ठीक है? डेफिनेटली सर, हाँ, और रिजेक्ट होते जाओ, ठीक है, रिजेक्ट होते जाओ, बस उनकी रिकॉर्डिंग को रिकॉर्ड करके रखो कि भाई इन्होंने क्या वैसे क्वेश्चन पूछा, बाद में उसको नोट डाउन कर लो, अब ये क्वेश्चन तो मिस्टेक नहीं होने वाला है, क्लियर है? ओके सर, ठीक है, मैं रिकॉर्डिंग वाला पार्ट समझ में वो करता हूँ। यस, अब से ही स्टार्ट कर दो, मतलब डेली इंटरव्यू के लिए जब खाली रहो एक दो कॉल आनी चाहिए, ठीक है? इट्स नॉट फॉर यू, इट्स फॉर एवरीवन, इवन पूजा को भी ये करना चाहिए। सारों क्या जाता है हमारा, अप्लाई करना है, कॉल आएगा, दो तरह के कॉल आएंगे, एक फेक आएगा, एक लाइक फेक कौन सा है जो पैसे से मांगेंगे, दूसरा कॉल किस तरह का होगा कि लुकिंग फॉर अ बीम इंटरव्यू, ओके, ठीक है, अब उससे बोल दो कि भाई अपना टेलीफोनिक अरेंज कर दीजिए, टेलीफोनिक अरेंज करेंगे तो प्रेजेंटेशन देखो कि मैं क्या प्रेजेंट कर पा रहा हूँ, कर पा रही हूँ, नहीं कर पा रही हूँ, क्या हमारा पैसा जा भी नहीं रहा है, कौन सा हमारा इंसर्ट हो रहा है, ना वो हमको जानते हैं ना हम उनको जानते हैं, बट हम लोग लर्न कर रहे हैं, क्लियर है बस, ठीक है? यस तो गो फॉर दैट, एंड आज से ही मैं बोलूंगा आप लोग इंटरव्यू दीजिए और इंटरव्यू में रिजेक्ट होइए, ठीक है? मैं आई एम नॉट सेइंग गो फॉर सेलेक्शन, नो, गो फॉर रिजेक्शन, सो दैट यू कैन लर्न कि मैं कहाँ रिजेक्ट हो रहा हूँ, ठीक है? तो कैसे भी प्रोफाइल भी मत देखो, मैं तो ये बोलता हूँ कि अगर आपको कम्युनिकेशन की, जैसे कि पूजा की बात करूँ या अनीस की बात करूँ, तो जैसे इनको भी कम्युनिकेशन की प्रैक्टिस करना है, डोंट फोकस ऑन कि मुझे बीम का ही अप्लाई करना है, जॉब थोड़ी करने जा रहे हो, रिजेक्ट होने जा रहे हो, अप्लाई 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 अप्लाई, ढेर सारे कॉल आने दो, ठीक है, दिन में 2-3 घंटे इसी पे स्पेंड कर दो, दिक्कत क्या है, हमारी कम्युनिकेशन की प्रैक्टिस हो रही है, गलत कम्युनिकेट करेंगे कौन सा वो हमको जानता है, समझ रहे हो पूजा? ये आपको करना चाहिए, ठीक है, ये करोगे तो आपकी प्रैक्टिस और स्ट्रांग होगी, क्योंकि देखो आपको चाहिए कि एक सर्किल चाहिए जो कि कम्युनिकेशन की प्रैक्टिस कराए, मैंने टीचर भी हायर करके आपको दिया, ठीक है, उसमें भी कई लोग यूज कर पा रहे हैं सही चीज़ को, कई लोग नहीं कर पा रहे, तो ये उनकी गलती है, ठीक है? तो कुल मिला के आपको क्या करना है कि अभी इंटरव्यू के कॉल्स देने हैं, ठीक है, आई जस्ट गिव यू सम इंटरव्यू कॉल्स, एंड मैं पीडीएफ भेज चुका हूँ बीम का, फिर से भेज रहा हूँ, सारे क्वेश्चन आज मैंने उसी पीडीएफ से भेजे थे, मैं वही देख रहा था कि कौन कौन पीडीएफ को पढ़ा हुआ है, ठीक है, तो मैं क्वेश्चन बाहर से गया ही नहीं, और आई थिंक वो क्वेश्चन ही सफिशियंट है, प्रिपेयर फॉर मॉक इंटरव्यूज, ठीक है, मैं मॉक इंटरव्यूज के कुछ और स्लाइड्स आपको भेज रहा हूँ, मैंने आज तैयार किए हुए कुछ ढेर सारे, ठीक है, उन स्लाइड्स को आप देखिए और उनको भी प्रिपरेशन करिए, प्लस ये जो भेज रहा हूँ इनको तो तुरंत कर लीजिए, ठीक है? इस पूरे हफ्ते में हम लोग इंटरव्यू की प्रिपरेशन करेंगे, ओके अरबाज? यस सर, एक्चुअली सर, जब यस सर, जैसे जब इंटरव्यू होता है तो सर ड्यूरिंग दैट पार्ट जो कम्युनिकेशन है तो वो तो सर हो जाएगा, बट जो प्रैक्टिस पार्ट जो रहता है, जो टेस्ट लेते हैं वो कैसे करेंगे राइट नाउ सर? हाँ, लाइक कि वो लोग जो टेस्ट प्रेजेंट करेंगे, राइट? हाँ ठीक है, सर, अभी हम लोगों ने पीछे ऑटोकैड का टेस्ट दिया था, राइट? तुमने दिया था कि नहीं ऑटोकैड का टेस्ट? एमसीक्यू टाइप, एमसीक्यू, एमसीक्यू हाँ, एमसीक्यू ही पूछते हैं कंपनीज में, कभी भी लिखवा के, बहुत रेयर कंपनी होगी, ठीक है, जितनी भी अच्छी कंपनी नहीं होगी, लिखवा के नहीं सर, जैसे वो जैसे 3D मॉडलिंग करवाना है रेविट पे वो वैसा टूल सब कुछ। टेस्ट, टूल टेस्ट, ओके, टूल टेस्ट, हाँ टूल टेस्ट बोलते हैं उसको, या फिर कैट टेस्ट बोलेंगे उसको, दोनों एक ही वर्ड है, तो अभी उसके लिए हम लोग प्लान कर रहे हैं, एक्चुअली उसमें पूरा नहीं दिया जाता है, उसमें एक पार्ट दिया जाएगा, ठीक है? तो अभी जैसे आपकी रैबिट फैमिली स्ट्रांग हो जाएगी तब वो भरोगे, क्योंकि जनरली जो इंटरव्यू होंगे, ठीक है, उसमें जो भी पार्ट का कुछ बनाने को देंगे वो सब लोग इसी पर देंगे, क्या बोलते हैं, रैबिट फैमिली पे देंगे, ठीक है? रैबिट ओके फैमिली सर, फर्स्ट एंड लास्ट प्रेफरेंस होता है अच्छी कंपनी का, ठीक है? बहुत कम लोग होंगे जो बोलेंगे रैबिट आर्टिस्ट मॉडल बना के दिखाओ, क्योंकि वो ईजी है, ठीक है? तो प्राइवेट फैमिली पे ही ज़्यादा क्वेश्चन देंगे, उसमें भी फुटिंग वगैरह का ज़्यादा देते हैं, नाउ वी आर कमिंग ऑन दैट, तो हम लोग अभी प्लान कर रहे हैं कैट टेस्ट का, और उसका भी एक फिक्स्ड आवर्स होगा कि इतने मिनट में आपको सबमिट करना है, तो उसमें कैसे करना पड़ेगा, हमें लाइव बैठना पड़ेगा और आप जस्ट स्टार्ट करोगे, इधर से फिनिश करोगे, एंड बहुत छोटा लेना पड़ेगा, क्योंकि 20 से 25 मिनट में वापस, मैक्सिमम 45 मिनट का कैट टेस्ट रखते हैं, ठीक है? तो वो हम उस पे वर्क कर रहे हैं, डेफिनेटली उसको करेंगे, बट पहले एमसीक्यू और फेस टू फेस क्लियर हो जाए ना, ठीक ओके है? सर, ठीक है, चलेगा, ओके।